हेलो गाइस। आज मैं सोच ही रहा था क्या बनाऊं, तभी मुझे मिलता है मेरा पुराना ड्राइंग जो कि मैंने बहुत पहले बनाया था और इसमें ना ही कुछ डिटेल है। तो आज मैं यही ड्राइंग में विद द हेल्प ऑफ चारकोल पेंसिल इसको अपग्रेड करने वाला हूँ। सो लेट्स स्टार्ट। तेरा बाप तेरे पापों का हिसाब है। तेरा शराब है। मेरे पीछे मैं, मेरे आगे तू, रन रन, कभी आगे तू, कभी पीछे मैं, फन फन, देखो चलो हम तो तू, with my gun gun, एक ही तो बच के निकलेगा, ये तो डन डन। तेरा बाप, तेरा बाप, तेरे पापों का हिसाब है। एंड हाँ गाइस, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है, तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। तेरा बाप तेरे पापों का हिसाब है। तेरा शराब है।